दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पेट से आने वाले बाउल साउंड्स यानी कि पेट से आने वाली गुड़गुड़ की आवाज़ के पीछे के कारण क्या होते हैं, ये कौन सी बीमारी होने को इंडिकेट करता है और इससे कैसे बचा जाए, इसके प्रिवेंशन टिप्स क्या है, इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ना एक स्वस्थ शरीर के लिए पेट का हेल्दी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों पेट से जुड़ी कई समस्याएं दिखती छोटी हैं लेकिन आगे जाकर ना बड़ी दिक्कत पैदा कर सकती हैं, जिसमें अपच, गैस, एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम्स का सामना तो कई लोग करते हैं। लेकिन कई बार पेट से जो गुड़गुड़ की आवाज़ आती है ना, उसे लोग साधारण समझकर यूं ही नज़रअंदाज कर देते हैं, ये सोचकर कि ये तो बहुत ही आम प्रॉब्लम है। लेकिन पेट से आवाज़ आना हर बार परेशानी का कारण नहीं होता है। पाचन प्रक्रिया के दौरान जब आहार आमाशय से पेट की छोटी आंत की तरफ बढ़ता है ना, तो भी पेट से आवाज़ आने लगती हैं। लेकिन अगर आपके पेट से आवाज़ आने की समस्या लगातार हो रही है तो ये किसी बड़ी परेशानी का कारण भी हो सकता है। कुछ समय के लिए ये प्रॉब्लम तो ठीक है, लेकिन दोस्तों अगर ज़्यादा दिन तक ऐसी प्रॉब्लम्स बनी रहें तो इसे आपको बिल्कुल भी इग्नोर या नज़रअंदाज करने से बचना है और तुरंत ही डॉक्टर से मिलकर इसके बारे में आपको उन्हें बताना है और ट्रीटमेंट करवाना है अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आइए यहाँ तो जानते हैं पेट में गड़गड़ाहट यानी स्टमक ग्राउलिंग या स्टमक से अगर आपको आवाज़ें आती हैं, बबल साउंड्स आते हैं, तो किस बीमारी के संकेत होते हैं और क्यों आती हैं साउंड्स। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है HYJR01 ओपन ईयर क्लिप हेडफोन्स ने। तो ये ट्रू वायरलेस फेदरलाइट डिज़ाइन ग्लॉसी ब्लैक फिनिश एलिगेंट लुक वाली स्पोर्ट्स ईयरफोन्स आते हैं विद ब्लूटूथ 5.3 वर्जन के साथ, with active noise cancellation, LED display, Type-C fast charging, USB connectivity with uninterrupted 24 of battery life एंड वाटर रेसिस्टेंट फीचर के साथ, जो आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेगा फॉर वर्कआउट्स, आउटडोर एडवेंचर्स एंड अनप्रेडिक्टेबल वेदर कंडीशंस के लिए। वहीं इसमें आपको AI, एलेक्सा, सिरी और गूगल असिस्टेंट जैसे पॉपुलर वॉइस असिस्टेंट के साथ हैंड्स फ्री कंट्रोल एंड कन्वीनियंस आपको प्रोवाइड करेगा। तो आप इस अमेजिंग गैजेट को बाय करने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारे अमेजॉन स्टोर पे। तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। सबसे पहला है भूख लगना। देखिए, पेट खाली होने और भूख लगने पर भी ना पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आ सकती है। जब आप खाना खा लेते हैं तो इस तरह की आवाज़ कम हो जाती है, इसीलिए जब भी ऐसा हो तो खाना खा लेना चाहिए। नेक्स्ट है डाइजेशन प्रॉब्लम्स। ज़्यादा तेज़ खा लेते हैं मसालेदार खाना अगर आप, या फिर एसिडिक फूड्स का सेवन कर लेते हैं, गैस्ट्रो ईसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़ या फिर इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के चलते भी पेट में से गुड़गुड़ाहट या फिर बेचैनी की समस्या हो सकती है। तो वही दोस्तों, कई बार फूड इंटॉलरेंस, लैक्टोज या फिर ग्लूटेन से भरपूर चीज़ें जब हम खा लेते हैं तो ये पचने में समस्याएं करती हैं। इसके कारण भी पेट में से इस तरह की आवाज़ें यानी स्टमक ग्राउलिंग साउंड्स आपको आती हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए, पेट और साथ ही आंतों में इन्फेक्शन या फिर सूजन, गैस्ट्रोएंटेराइटिस की वजह से भी गुड़गुड़ाहट की आवाज़ आपके पेट से आ सकती है। इसे पेट का फ्लू भी कहा जाता है। इस समस्या के साथ आपको डायरिया, उल्टी और साथ ही पेट में दर्द जैसी प्रॉब्लम्स भी होती हैं। ऐसा हो तो आप बिना देर के डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। नेक्स्ट देखिए, आंतों में रुकावट की वजह से भी ना पेट में से गुड़गुड़ाहट की आवाज़ें आती हैं, स्टमक ग्राउल करने लगता है। इससे पेट में काफ़ी ज़्यादा तेज़ दर्द, इन्फ्लेमेशन हो जाती हैं आपको, यानी ब्लोटिंग, सूजन, कब्ज या फिर उल्टी जैसे लक्षण भी दिखने लगते हैं। ऐसा होने पर आपको मेडिकल हेल्प लेनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारे रीजंस हैं, जैसे इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़, सीलियाक डिजीज़ या फिर डाइवर्टिक्यूलिटिस की वजह से भी आंतों में इस तरह की आवाज़ें आती हैं। इसके साथ ही पेट में लगातार दर्द बना रहता है, बाउल मूवमेंट्स में बदलाव या फिर वज़न घटने भी लगता है। ठीक है, इसके अलावा ना दोस्तों, फूड एलर्जीज, डायरिया, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग के साथ ही संक्रामक आंत्र शोथ यानी कि इन्फेक्शियस एंटेराइटिस और बड़ी आंत में सूजन यानी अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसी गंभीर बीमारियों के कारण भी ऐसी आवाज़ें आ सकती हैं, जिसके लिए तुरंत जांच कराना ज़रूरी होता है। अगर आपको आवाज़ के साथ ही पेट में कुछ और भी गड़बड़ हो रही है या आप फील कर रहे हैं किसी तरह की अनइजीनेस, तो बेहतर है कि आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। चलिए जानते हैं इस आवाज़ को रोकने के उपाय क्या हैं, यानी इस आवाज़ को कैसे कम करें, इसे कैसे छुटकारा पाएँ। तो यहाँ पे दोस्तों बात आती है कि अगर आपके पेट में से आवाज़ आ रही है और आप इसे कम करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप पानी की मात्रा को बढ़ा दीजिए। जी हाँ, आपको दिन में
10 से 12 ग्लास पानी ज़रूर पीना है। आप जितना ज़्यादा पानी पिएंगे उतना बेटर आपका डाइजेशन होगा और साथ ही पेट में से जो आवाज़ें आ रही हैं, स्टमक ग्राउलिंग या गुड़गुड़ाहट की आवाज़, वो कम हो जाएगी। इतना ही नहीं, थोड़े थोड़े गैप पर आप हल्का सा खाना खा सकते हैं। और दोस्तों, आप जो 3 टाइम का मील होता है टाइम पे लेंगे तो इस तरह की आवाज़ें आएंगी नहीं और गट हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको फेस करना ही नहीं पड़ेगा। इसीलिए बेहतर है टाइम पे खाना खा लीजिए, या फिर अगर आप एक बार में बहुत ज़्यादा खाना या पेट भर के खाना नहीं खा सकते हैं या फिर आपको भूख नहीं लगती है तो आप थोड़े थोड़े गैप पर हल्का सा खाना खा सकते हैं। हर्बल टी का आप सेवन कर सकते हैं, इससे भी पेट में से आवाज़ आना कम हो जाती है। तो ये सारे उपाय आप ट्राई करके बड़ी आसानी से पेट से आने वाली स्टमक ग्राउलिंग साउंड्स को ठीक कर सकते हैं, इससे छुटकारा पा सकते हैं और एक हेल्दी गट हेल्थ के साथ आप हमेशा हेल्दी रह सकते हैं।